तो बच्चों ये हमारी गाड़ी जा रही है। ओहो आगे तो रास्ता बंद है, ब्रेक लगा लो, गाड़ी को रोक लेते हैं। पीछे से ट्रैक्टर है, ओह शिट, वाओ गाड़ी टकरा गई। पीछे से और गाड़ी आ रही है, ओहो ओहो शिट। तो सारी गाड़ी टकरा रही है बच्चों। ओहो आगे से तो रास्ता बंद है, अब क्या करें, अब क्या करें। दूसरी गाड़ी लेके आते हैं, जिससे पीछे करते हैं गाड़ी। ओहो सारी गाड़ियाँ तो गिर गई बच्चों, ये क्या हो गया। ओ शिट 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 शिट। अब हम अपनी गाड़ियाँ कैसे निकाले बच्चों। गाड़ियाँ तो सारी, ये देखें सारी गाड़ियाँ गड्ढे के अंदर गिर चुकी हैं। ओहो हमारा ट्रैक्टर भी इसका गड्ढे के अंदर गिर चुका है, हमारा ट्रक भी। तो एम्बुलेंस को बुलाते हैं, एम्बुलेंस आ गई। चलिए जी यहाँ से एम्बुलेंस के जरिए हम गाड़ियाँ निकाल सकते हैं। चलो क्रेन को ले आते हैं, ये हमारे पास बच्चों क्रेन आ गई, क्रेन, इससे हम गाड़ियों को बाहर निकालेंगे। तो सबसे पहले बच्चों किसको निकालेंगे, हम ट्रैक्टर को निकालते हैं। तो ये ट्रैक्टर जो है हम क्रेन की मदद से बाहर निकाल लेते हैं। ओहो इसका तो काफ़ी नुकसान हो गया है। चलिए आप दूसरी गाड़ी बाहर निकालते हैं। ओहो बहुत वजनी गाड़ी है बच्चों, बहुत वजनी गाड़ी है। चले इस गाड़ी को भी बाहर निकालते हैं। ओहो बच्चों ये क्या हो गया हमारी गाड़ी के साथ। ओहो इसका तो दरवाज़ा भी टूट चुका है बच्चों। चलो सारी चीज़ों को लेके चलते हैं बच्चों। अब हम क्या करते हैं कि यहाँ पे पहले रास्ता बनाते हैं, ताकि हमारी गाड़ियाँ जो हैं वो इजीली पास हो सके। तो हम यहाँ पे रास्ता बनाते हैं बच्चों, हम यहाँ पे रास्ता बनाते हैं। वाह तो ये देखिए जी हम यहाँ पे रास्ता बना रहे हैं बच्चों, प्यारे बच्चों। यहाँ पे हम रास्ता बना रहे हैं ताकि हमारी गाड़ियाँ जो हैं वो यहाँ से गुजर सकें। शाबाश बच्चों शाबाश। ये देखें जी हम यहाँ पे गाड़ियों का लिए रास्ता बना रहे हैं। ये जी हम इसको उठा के इनके ऊपर रख देंगे, तो हमारे पास रोड बन जाएगा। ओहो वाह शाबाश शाबाश बच्चों। ये देखें ये ऐसे रख देंगे, शाबाश। तो अब हमारे पास रोड बन चुका है बच्चों, यहाँ से हम गाड़ियों को पास करवाएंगे। वाह दूसरी गाड़ी आ रही है, ये भी पास हो जाएगी। वाह टिटिट वाह। ओहो वाह ओहो ट्रैक्टर आ रहा है जी हमारे पास, ये यहाँ से पास कर देगा। तो देखा एम्बुलेंस आ रही है, पिपी वाह सारी गाड़ियाँ पास में। बारिश हो रही है बच्चों, बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है। अब क्या करेगा, हमारी गाड़ी तो सारी डूब जाएंगी, हम भी डूब जाएंगे बच्चों। बारिश आ रही है, क्या करें। ओहो यहाँ पे फिर रोड खराब हो गया। ओहो शिट बच्चों अब तो हमारी गाड़ी गिर चुकी है, अब क्या करें, इसको कैसे बाहर निकालें। शाबाश सोचे बच्चों, इसको कैसे बाहर निकालें। ओहो ये तो हमारा नुकसान हो गया। ओहो तो बच्चों सारा रोड जो है वो ख़राब हो गया। ओह दूसरी गाड़ी भी गिर गई। ओहो शिट अब हम क्या करें बच्चों, ये तो हमारी सारी गाड़ियाँ गिर चुकी हैं। 1 2 3 3 कार हमारी गिर चुकी हैं बच्चों। एम्बुलेंस भी। ओए होए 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 ओए होए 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 ओए होए होए बच्चों हम Thank you.